Okay, guys, welcome again. So, we will have a discussion on language, the nature and function of language. So, we live in the world of language. Whenever people come together, they talk. Language is a tool for communication, it is a medium of communication and interaction. Through language, we communicate and interact with each other. अच्छा, तो बात है लैंग्वेज का एक तारफ़ी सेशन है कि भाई लैंग्वेज क्या चीज़ है, क्या है, और लैंग्वेज के नेचर और फंक्शन पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता है वी लिव इन द वर्ल्ड ऑफ नेचर ऑफ लैंग्वेज। हमारे इर्द गिर्द सभी लैंग्वेजेस की एक वेब सी बनी हुई है। हम लैंग्वेज की दुनिया में रहते हैं और वेन एवर द पीपल दे कम टुगेदर सो दे टॉक। जब भी लोग मिलते हैं वो बातें करते हैं। लैंग्वेज इज़ अ टूल फॉर कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन के लिए एक टूल है। इट इज़ अ मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन एंड इंटरेक्शन। तो कम्युनिकेशन और इंटरेक्शन के लिए एक मीडियम है लैंग्वेज। थ्रू लैंग्वेज वी कम्युनिकेट एंड इंटरेक्ट विद ईच अदर। तो लैंग्वेज के ज़रिए हम कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करते हैं। It is the ability to exchange ideas, knowledge, beliefs, opinions, wishes, threats, commands, things, promises, declarations, feelings, wishes, threats, commands, things, promises, declarations, feelings. सो ये एबिलिटी है कि हम एक्सचेंज करें, अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज करें। नॉलेज की एक्सचेंज की एक एबिलिटी है, बिलीफ्स की एक्सचेंज की एक एबिलिटी है, ओपिनियंस की एक्सचेंज की एक एबिलिटी है। हम लैंग्वेज के ज़रिए हम अपने विशेज़ को एक्सचेंज कर सकते हैं। थ्रेट्स जो धमकियाँ वगैरह की जो एक्सचेंज होती है वो लैंग्वेज के ज़रिए होती है। कमांड्स हम देते हैं, लेते हैं। थैंक्स हम करते हैं, प्रोमिसेस करते हैं, डिक्लेरेशंस करते हैं। फीलिंग्स वगैरह की एक्सचेंज का एक नाम है लैंग्वेज। So we can laugh to express amusement, pleasure, approval or better feelings. तो हम हंसते हैं कि हम इन चीज़ों को जो है वो कर ले, एक्सप्रेस कर ले। So we can shriek or to express anger, excitement or fear. So we can clench our fist. हम अपने फेस्ट को क्लेंच करते हैं टू एक्सप्लेन डिटर्मिनेशन। कि जब हम मजबूत इरादे को एक्सप्लेन करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं, तो हम अपने फेस्ट्स को, अपने मुक्क को हम क्लेंच करते हैं। जब या गुस्सा आता है या थ्रेट देते हैं तो वी कैन रेज आवर आईब्रोज टू एक्सप्रेस सरप्राइज और डिसअप्रूवल एंड सो ऑन। हम आईब्रोज को ऊपर करते हैं जब हम सरप्राइज़ को एक्सप्रेस करते हैं या अप्रूवल को। इस तरह हम बहुत कुछ चीज़ें करते हैं। बट आवर सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन बिफोर एनीथिंग एल्स इज लैंग्वेज। लेकिन हर एक मतलब ये है कि थ्रू बॉडी वी कैन एक्सप्रेस मैनी थिंग्स, बट दैट इज़ कम्युनिकेशन थ्रू जेस्चर्स। बट लैंग्वेज जो है हमारी सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन, हर एक चीज़ से पहले नंबर पर जो है वो लैंग्वेज है। लैंग्वेज जो है एक सिस्टम है बेस्ड अपॉन वर्ड्स, जो कि वर्ड्स पर जिसकी बुनियाद है, एंड कम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स इनटू सेंटेंसेस। और वर्ड्स को हम जो है सेंटेंसेस में कंबाइन करते हैं, एक इस किस्म का एक निज़ाम है। सो कम्युनिकेशन बाय मीन्स ऑफ लैंग्वेज may be referred to as linguistic communication. लैंग्वेज के ज़रिए जो कम्युनिकेशन हम करते हैं तो इसको हम लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन कहते हैं। लैंग्वेज श्राइकिंग, स्माइलिंग एंड सो ऑन, लाफिंग वगैरह या श्राइकिंग हो गया, स्माइलिंग एंड सो ऑन आर टाइप्स ऑफ नॉन लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन। ये नॉन लिंग्विस्टिक कम्युनिकेशन के अक़साम है। तो देयर इज़ also an exchange of information of non-human species. Non-human species की भी exchange of informations होती है, but none of them are known to have a system of communication with a complexity that in any way is comparable to language. लेकिन कि इस तरह language के साथ comparable वो नहीं है। Primarily they communicate with non-linguistic means resembling our smiling, laughing, yelling, clenching of fists and raising eyebrows वगैरह। तो इस तरह मतलब ये है कि ये इस अगले जो सेशंस होते हैं उसमें हम इस पे बात करेंगे नॉन लिंग्विस्टिक सिस्टम ऑफ कम्युनिकेशन पर। ठीक है, तो नॉन ह्यूमन स्पीशीज़ में भी एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशंस होती हैं, लेकिन वो ह्यूमन स्पीशीज़ की तरह नहीं होती। ठीक है, चलो नॉम चॉम्स्की क्या कहता है, लैंग्वेज और माइंड उसकी बुक है, इससे मैं ये ले चुका हूँ। नॉम चॉम्स्की कहता है When we study human language, जब हम human language का मुतालिया करते हैं, we are approaching what some might call the human essence. तो हम अप्रोच करते हैं जिसको हम human essence कहते हैं, the distinctive qualities of mind that are so far as we know unique to man. अच्छा, तो ये तो हो गया नॉम चॉम्स्की।
आगे जाते हैं. द पोजिशन ऑफ लैंग्वेज परहैप्स मोर देन एनी अदर एट्रीब्यूट डिस्टिंग्विशेस ह्यूमन फ्रॉम अदर एनिमल्स. टू अंडरस्टैंड आवर ह्यूमैनिटी we must understand the nature of language that makes us human. According to the philosophy expressed in the myths and religions of many people, it is language that is the source of human life and power. हर दौर में जो है लैंग्वेज जो है वो ह्यूमन लाइफ और पावर का एक सोर्स बना हुआ है. टू सम पीपल ऑफ अफ्रीका अ न्यू बॉर्न चाइल्ड इज कुंटू. अक्सर न्यू बॉर्न चाइल्ड को अफ्रीका में कुंटू कहते हैं, जिसका माना है अ थिंग. नॉट बिकम नॉट येट अ मुंटू, जो कि मुंटू नहीं है. मुंटू जब वो मुंटू बन जाता है अफ्रीका में तो इसका मतलब है पर्सन, कि ये अब पर्सन हो गया. ओनली बाय द एक्ट ऑफ लर्निंग डज द चाइल्ड बिकम अ ह्यूमन बींग. इसका मतलब ये है कि उसने लर्निंग किया तो ये ह्यूमन हो गया, कुंटू से मुंटू बन गया. अच्छा, दिस according to this tradition we all become human because we all know at least one language. But what does it mean to know a language? लेकिन मसला अभी ये है कि भाई what does it mean to know a language? तो इस पे हम बात करेंगे linguistic knowledge पे, knowledge of sound system पे और knowledge of words पे इंशाल्लाह हम जो है बात करेंगे. थैंक यू वेरी मच.